ये मिडिल स्कूल के पास चचा हैं, इनके घर में देखिए 3 दिन के बाद भी कितना पानी नज़र आ रहा है। ये 3 दिन पहले देखते हैं तो छप्पर होकर के पानी जा रहा था और उनका जानी माली नुकसान सब हुआ है। अनाज उनाज भी आपका दह गया है क्या? घर भी जो है आपका टूट गया है लग रहा है। हाँ, ये दुकान भी यहाँ पर था, दुकान भी था, दुकान भी इनका जो है ख़त्म हो गया, दह गया है। देखिए ये मिडिल स्कूल हाई स्कूल जमालपुर का है, उन्हीं के तरफ से ये बगल से रास्ता जा रहा है, यहीं पर इनका घर है। सरकार से हम जो है विनती करते हैं जो इनको कुछ रकम दिया जाए, जो इनका जाली और माली नुकसान हुआ है उनके लिए। घर बनाया घर बनाया जाए। देखिए